हेलो दोस्तों, आज हम लोग फ्लिपकार्ट से मंगाए हैं कीबोर्ड एंड माउस। आप लोग देख सकते हैं बहुत ही अच्छा क्वालिटी उन्होंने सामान दिया हुआ है, बहुत ही अच्छा। आप लोग देख सकते हैं ये माउस है। अभी हम लोग घर में आ गए हैं, फिटिंग करेंगे अभी। नहीं है मिली ना रईस हूँ मैं बड़ा, जेब में है नहीं कुछ मगर तेरे इस दिल को